2 महीने तक लगातार किया जाए तो खांसी, जुकाम, अस्थमा में बहुत आराम मिलता है। पुरानी से पुरानी खांसी अच्छी होने लगती है। कलौंजी को हल्का सा रोस्ट करके, पीस के और शहद के साथ चाटने। नई सर्च में तो यह भी आया है कि कलौंजी का सेवन हृदय रोगों से मुक्ति दिलाता है। आयुर्वेद तो बहुत पहले से कहता रहा है कि अगर कलौंजी का सेवन गाय के दूध से किया जाए तो यह हृदय रोगों में बहुत जल्दी आराम देता है। कलौंजी में कई सारे ऐसे तत्व हैं जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायक होते हैं। माना जाता है कि अगर लगातार इसका प्रयोग किया जाए तो गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है। जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं उन्हें भी कलौंजी का सेवन जरूर करना चाहिए। इसमें एंटी ओबेसिटी वाले गुण होते हैं जिससे वजन घटाने में काफी आसानी होती है।